الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في شأن عصمة حبيب الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قل اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليه اور بلند آواز پڑھیے اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم آگے آگے تشریف لائیں اور بلند آواز سے پڑھیے اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلاة وسلام عليك يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلاة وسلام عليك يا نبي الله صلى الله عليه وسلم اللہ رب العزت کا کروڑ ہا کروڑ احسان ہے کہ اس پاک پروردگار نے ہمیں زندگی کے لمحات اور یہ سانسیں عطا فرمائی رب کریم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا آج تک ہم سے جتنے بھی گناہ ہوئے ہیں سزائیں سرزد ہوئی ہیں خطائیں سرزد ہوئی ہیں لغزشیں ہوئی مولا تیری نافرمانیاں ہوئی مولا تیرے دین کی تیری شریعت کی نافرمانیاں ہوئی مولا ہمارے ان تمام خطاؤں کو گناہوں کو مغفرت فرما ان کی بخشش فرما اور مولا جو ہماری زندگی بچی ہوئی ہے مولا کوئی خبر نہیں کہ ہماری زندگی کتنی بقیہ ہے بچی ہوئی ہے مولا جتنی بھی ہماری زندگی ہو ایک دن ایک مہینہ ایک ہفتہ مولا ہمیں اپنی زندگی کے اندر نیک کام اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرما مولا گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما مولا جب تک ہم اس دنیا میں رہے مولا تیرے دین پر عمل کرتے رہے مولا ہمیں توفیق عطا فرما مولا ہم تیرے گھروں کو آباد کرتے رہے مولا ہمیں تب توفیق عطا فرما مولا ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کی بخشش فرما مولا آج اس نماز جمعہ میں مولا لوگ جہاں جہاں سے دور دور سے حاضر ہیں مولا سب کی حاضری کو قبول فرما مولا جمعۃ المبارکہ کو مولا ہمارے لیے نجات کا بخشش کا ذریعہ بنا برحمتک یا ارحم الراحمین قرآن مقدس کے اندر پارہ 15 سورہ بنی اسرائیل میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل رب فرماتا ہے نماز قائم رکھو سورج ڈلنے سے لے کر رات کی اندھیری تک تو سورج ڈھلنے سے لے کر رات کی اندھیری تک نماز قائم رکھو اور سورج ڈلنے سے لے کر رات کی اندھیری تک جو نمازیں آتی ہیں کیونکہ
जब सूरज ढलता है तो सूरज ढलने के बाद नमाज जोहर का वक्त शुरू हो जाता है, तो सूरज ढलने से लेकर रात तक जो नमाजें आती हैं वो चार नमाजें आती हैं, नमाज जोहर, नमाज असर, नमाज मगरिब और नमाज ईशा। तो गोया कि रब्बे कायनात ने हुक्म दिया कि जोहर से लेकर नमाज ईशा तक जितनी भी नमाजें हैं इन नमाजों को कायम रखो, इन नमाजों को पढ़ो। वकुरआन अल-फज्र, और सुबह का कुरान, और सुबह के कुरान से यहां पर मुफस्सिरीन ने फरमाया कि सुबह के कुरान से मुराद यहां पर फजर की नमाज है। तो गोया कि इस आयत के अंदर पांचों नमाजों का जिक्र आ गया कि इन पांचों नमाजों को कायम रखो, उनको पढ़ो। अब यहां पर सुबह की फजर को, यानी नमाज फजर को कुरान क्यों कहा गया? तो फरमाया गया इन्ना कुरान अल फजरी का मशहूदा, क्योंकि फजर की नमाज को यहां पर कुरान से इसलिए ताबीर किया गया है क्योंकि किरात करना नमाज के अंदर यह भी एक रुकन है, किरात करना यह नमाज के फराइज में से एक फर्ज है। तो गोया के नमाज के एक जुज को मुराद लेकर उससे पूरी नमाज को मुराद लिया गया, यानी नमाज फजर को भी अदा करो। मशहूदा, और इसकी जो ये लफ्ज है मशहूदा, इतना प्यारा लफ्ज है कि रब्बे कायनात ने इरशाद फरमाया कि फजर की नमाज को भी पढ़ो, क्योंकि इन्ना कुरान अल फजर कान मशहूदा, क्योंकि फजर के नमाज में फरिश्ते भी हाजिर होते हैं। और तफसीर के अंदर आया है कि जो रात के फरिश्ते होते हैं, जिन फरिश्तों को रात में अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से मुकर्रर होते हैं, जिनकी ड्यूटी रात में होती है, वो फजर तक होते हैं, वो भी फजर की नमाज में शामिल होते हैं। और फिर जिन फरिश्तों की ड्यूटी और जिनका जिनका जो काम मुकर्रर होता है अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से दिन का, तो वो भी फजर में हाजिर हो जाते हैं। तो गोया कि रात के फरिश्ते और दिन के फरिश्ते, दोनों फरिश्ते नमाज फजर में ये हाजिर हो जाते हैं। तो गोया कि लोगों के साथ में जब लोग नमाज पढ़ रहे होते तो फरिश्ते भी हाजिर होते हैं। कि ये फजर की नमाज इतनी अजमत वाली और इतनी फजीलत वाली है कि रब ने फरमाया इन्ना कुरान अल फजर कान मशहूदा, फजर की जो नमाज है इसमें फरिश्ते हाजिर होते हैं, रात के फरिश्ते भी और दिन के फरिश्ते भी। और आगे रब कायनात ने इरशाद फरमाया वा मिन अल लैल फतहज्जद बि नाफिलतन लक, और ए मेरे महबूब रात के कुछ हिस्से में तहज्जुद पढ़ो, रात के कुछ हिस्से में तहज्जुद पढ़ो, नाफिलतन लक, ये खास कर तुम्हारे लिए ज्यादा है। क्योंकि जो तहज्जुद की नमाज थी ये मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फर्ज थी, लेकिन इस उम्मत पर ये तहज्जुद की नमाज फर्ज नहीं है, सुन्नत है कि तहज्जुद की नमाज पढ़ ले, लेकिन मेरा के करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये तहज्जुद की नमाज फर्ज थी। और फिर आगे रब ने फरमाया असा अय्यब आता रब्बुका मकामन, ओ मेरे महबूब अन करीब तेरा रब तुझको ऐसा मकाम अता फरमाएगा महबूदा कि तमाम लोग तेरी तारीफ करें। तो यहां पर जो नमाज तहज्जुद है, तो नमाज तहज्जुद मेरा के करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फर्ज थी, लेकिन इस उम्मत के लिए नमाज तहज्जुद ये सुन्नत है। और नमाज तहज्जुद की इतनी फजीलत है, इतनी फजीलत है कि जिसका कोई शुमार नहीं है, इतनी बरकत वाली नमाज है। और ये तहज्जुद की जो नमाज है ये नफल नमाज है तो सुन्नत, लेकिन ये एक नफल की तरह एक नमाज होती है। और इसका जो पढ़ने का वक्त होता है वो नमाज ईशा के बाद, इंसान सो जाए तो सोने के बाद जब उठे तब जब वो नफल पढ़ेगा उसमें तहज्जुद की नियत करेगा वो तहज्जुद मानी जाएगी। तो इससे साबित हुआ कि नमाज तहज्जुद के लिए सोना जरूरी है। नमाज ईशा के बाद अगरचे वो आधे घंटे के लिए क्यों ना सोए, अगरचे 10 मिनट भी के लिए क्यों ना सोए, लेकिन नमाज तहज्जुद के लिए सोना जरूरी है। तो जब वो नमाज ईशा के बाद सोएगा उसके बाद जब भी वो उठेगा उसके बाद वो नफल पढ़ेगा, उनमें तहज्जुद की नियत पढ़े करे, वो उसके लिए नमाज तहज्जुद हो जाएगी।
और नमाज तहज्जुद जो है ये कम से कम दो रकातें हैं, और ज्यादा से ज्यादा ये नमाज तहज्जुद मेरा के करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो साबित है वो आठ रकातें हैं। कितनी रकातें हैं? आठ रकातें हैं। तो कम से कम अगर आठ रकात नहीं पढ़ सकते हैं तो कम से कम दो रकातें तो पढ़ लेनी चाहिए। और इस नमाज तहज्जुद की कितनी फजीलत है, कितनी बड़ी फजीलत है। हदीस पाक आप सुने, हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम में से जब कोई आदमी सो रहा होता है, जब रात को सो जाता है, तो शैतान उसकी गर्दन पर तीन गोहे लगा देता है, यानी शैतान उसकी गर्दन पर तीन गांठे लगा देता है जब इंसान सो जाता है। और हर गिरोह लगाते वक्त शैतान ये कहता है, क्या कहता है? कहता है रात लंबी पड़ी है, सोता रहे। आपने देखो कभी कभी ऐसा भी होता है कि जब इंसान सोता है सुबह जो है ताज्जुद का वक्त होता है, आज का तो रात बड़ी लंबी है, और अगर आज नमाज ईशा आज जो है सवा सात बजे नमाज ईशा हो जाती है, उसके बाद लोग अगर सो भी जाते तो आठ नौ दस बजे तो सभी सो जाते हैं। अब आप देखें सुबह फजर की नमाज आज 6:40 पर है, कितना लंबा वक्फा है। लेकिन जब इंसान रात को सोता है, अगर वो 9 बजे भी सोएगा, रात को अगर उसको 10 मतलब ही आंख खुले नींद पूरी होने के बाद, लेकिन उठने का दिन कहता भी रात काफी है अभी क्या हो, फिर सो जा, ये कौन कहता है? ये शैतान कहता है। मेरा करीम ने फरमाया जब वो उठने का इरादा करता है, शैतान कहता सो जा भी लंबी रात है, तो ये इंसान के जहन में ख्याल आता नहीं आता है, अभी काफी लगती है यार, अभी फजर का वक्त काफी, अभी आजादी हुई है, अभी काफी वक्त, यहां तक कि इस तरह करते करते उसकी नमाज को भी कजा करवा देता है। तो मेरा करीम ने फरमाया कि शैतान उसकी गांठ लगा देता है, और गांठ लगाने के बाद कहता है रात बहुत लंबी है, सोता रहे। लेकिन अब अगर इंसान जो है शैतान का कहना नहीं मानता है, बल्कि अगर वह बेदार होता है, उठ जाता है, सुस्ती को छोड़ देता है, ठंड की परवाह नहीं करता कि कितनी ठंड है, पानी ठंडा है मुझे ठंड लगेगी नहीं, वो खड़ा होता है किसके लिए? अल्लाह की रजा के लिए। और मेरा करीम ने फरमाया जब वो खड़ा होता बेदार होता है और अल्लाह को याद करता है, यानी वो इरादा करता है कि मैं खड़ा होकर अल्लाह का जिक्र करूंगा, तो उसकी एक गिरोह खुल जाती है, शैतान की जो तीन गांठें थे उनमें से एक गिरोह खुल जाती है। फिर अगर वजू कर ले तो दूसरी गिरोह खुल जाती है, और अगर नमाज भी पढ़ ले तो तीसरी गो भी खुल जाती है। फिर मेरा करीम ने फरमाया फिर वो सुबह इस हाल में करता है कि वो खुशो खुरम और हशाश बशाश होता है, यानी उस पर कोई परेशानी कोई थकावट कोई नहीं होती है, क्योंकि हदीस पाक में भी आया है कि जो सुबह का वक्त होता है ये जो इंसान इस वक्त में सोता है उसकी रोजी में जो बरकत होती है वो बरकत खत्म कर दी जाती है, क्योंकि ये बरकत वाला वक्त है, ये इबादत वाला वक्त है, ये रियासत वाला वक्त है, ये सोने का वक्त नहीं है। और इस वक्त में इतनी बरकतें होती है कि जिस बरकत का कोई अंदाजा नहीं है। अब बरकत किसको कहते हैं? हमारे यहां लोग बरकत ही समझते हैं कि मेरे पास बहुत गाड़ियां हैं, बहुत बंगले हैं, बहुत बिल्डिंगें हैं, कारोबार है, ये तो मेरे लिए बरकत ही नहीं। यहां पर एक आपको मिसाल दो, बरकत किसको कहते हैं? गालिबन इब्राहिम बिन अधम एक बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, इनसे किसी ने पूछा बरकत किसको कहते हैं, बरकत किसको कहते हैं, बरकत किस चीज का नाम है? तो उन्होंने इसका जवाब एक मिसाल से दिया है। मिसाल क्या दी? आपने फरमाया लोगों बताओ बकरी कितने बच्चे देती है? कहा एक बच्चा, और ज्यादा से ज्यादा कोई बकरी होती जो दो बच्चे देती है। फिर कहा लोगों बताओ कुतिया कितने बच्चे देती है? कहा कुतिया तो 7 और इसी के आसपास बच्चे देती है। बताया लोगों बताओ बकरी को ज़िबा किया जाता है कुतिया को ज़िबा किया जाता है? नहीं, बकरी को ज़िबा उसी को खाया जाता है। बताओ बकरी जो है बच्चा भी एक देती है उसको खाया भी जाता है ज़िबा भी किया जाता है, कुतिया 7 बच्चे देती है उसको खाया भी नहीं क्योंकि हराम जानवर है। बताओ दुनिया के अंदर कुतिया कुत्ते ज्यादा या बकरियां ज्यादा है? कहा कि नहीं ज्यादा तो बकरियां हैं। कहा इस चीज को कहते हैं बरकत, इस चीज का नाम बरकत है।
बरकत ये बिल्डिंग मिलना और ये माल दौलत नहीं, बरकत यह है कि अल्लाह हमें तौफीक देता है इबादत की नहीं, अल्लाह हमें तौफीक देता है कि हम सुबह उठकर नमाज पढ़े, अल्लाह ने हमें अल्लाह ये तौफीक देता है कि हम अल्लाह की राह में खर्च करें, नेक काम करें। तो हमें यह सोचना चाहिए कि हमें तौफीक मिल रही है नहीं मिल रही है, क्योंकि तौफीक से बड़ी कोई बरकत नहीं हो सकती है। और तो ये ताज्जुद की नमाज ये एक बड़ी बरकत वाली और एक बड़ी अजीमत वाली और एक अजमत वाली नमाज है, बड़ी फजीलत वाली नमाज है। और एक हदीस पाक हजरत अब्दुल्लाह बिन सलाम रजी अल्लाह तआला अन्हु इस हदीस पाक के रावी और उनको रिवायत करते हैं। थोड़ा सा आप लोग आगे तशरीफ लाएं या पीछे बीच में जगह काफी खाली है, आगे आगे आ जाए, दो जन होकर बैठ जाए, यहां पर जगह खाली है, आगे आ जाए, सब मुकम्मल करें, आगे जगह खाली इसको ठीक करें। जब मेरा के करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ लाए, कहां तशरीफ लाए, मदीना तशरीफ लाए, और अभी हमारे हाजी अबकरा साहब हमें ये पैगाम सुना रहे थे कि गालिबन इनको बुलावा आ गया है मदीना से आके करीम के रोजे अनवर से। और जब इंसान मदीने का नाम सुनता है और मदीने का नाम लेता है तो इंसान की जो दिल की कैफियत होती है, क्योंकि हमारा तो सब कुछ मदीना ही है और हमें तो मिला ही सब कुछ मदीने वाले ही के सदके से, और जब हमें उस अपने उस मदीने वाले का नाम आ जाओ और उस मदीने वाले आका आका नका का आका का नाम आ जाए तो फिर किसी मुसलमान के दिल में खुशी ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता है। और मेरा के करीम का वो शहर जिस शहर के अंदर मेरा के करीम तशरीफ फरमा है वो शहर कितना बरकत वाला है, हम क्या जाने उस शहर की कितनी फजीलत है, वो कितना असमत वाला और कितना बरकत वाला है। अल्लाह हम सबको भी नसीब फरमाए। हमारे हाजी साहब तशरीफ ले जा रहे हैं उम्रे के लिए गालिबन, तो हम ये दुआ करते हैं कि अल्लाह सब मुसलमानों को ले जाए और हमें भी ले जाए, हम तो गुनहगार हैं। और हमारे एक आलिम साहब है, बहुत बड़े आलिम है, वो मदीना नहीं गए, हज करने भी नहीं गए, उमरा करने भी नहीं गए। उनसे पूछा गया कि आप इतने बड़े आलिम और इतने बड़े आशिक हैं, इतने बड़े आशिक हुजूर के, और मैं खुद देखा कि मैंने आज तक ऐसा आशिक देखा ही नहीं। तो जब उनसे पूछा गया आप मदीना क्यों नहीं गए, कहा मैं मदीना तो जाऊं लेकिन किस मुंह से जाऊं, वहां मेरे आका के सामने कौन सा चेहरा लेकर जाऊं अपने आका के सामने, अगर मेरे आका ने वहां पूछ लिया बता तू मेरे दीन के लिए कौन सा काम करके आया है, मैं वहां पर अपने आका को कौन सा चेहरा दिखाऊंगा। हाय हमारे पास तो अमल नहीं है, हमारे पास तो वो सूरत नहीं है कि हम अपने आका की बारगाह में जाएं, लेकिन ये आका जिस पर कर्म करें वो तो मेरा के करीम कर्म फरमाने वाले हैं। और हुजूर आलस फरमाते हैं कि उनके तुफैल हज भी खुदा ने करा दिए, असल मुराद हाजरी उस पाक दर की है। यानी हज तो हम करते हैं लेकिन असल मकसूद जो होता है वो हुजूर पाक के दरबार की हाजिरी होती है। तो फरमाते हैं उनके तुफैल हज भी खुदा ने करा दिए, असल मुराद हाजिरी उस पाक दर की है। और नबी करीम के उस रोजे की क्या बरकत है, एक शायर था, बहुत प्यारी बात है, एक शायर था जो नबी करीम का जो पुराना रोजा था रोजे अनवर, उस रोजे अनवर के सामने गालिबन कुछ दरख्त खड़े थे, और जो दरख्त हमेशा मेरा के करीम पर दुरूद पढ़ा करते होंगे, सलाम पढ़ा करते होंगे। एक शायर गया, क्योंकि अब तो वहां पर इमारतें हुई हैं, मस्जिद नबवी की तौसी हुई है, उसको कुशादा कर दिया गया, अब जरूरतन वो दरख्त शायद वहां से हटा दी, वो कहीं और उनको दरख्त को रख दिया गया होगा गालिबन। तो वहां पर जब वो शायर गया और वो शायर जाने के बाद जब उसने देखा कि मेरा के करीम के रोजे की क्या बरकत है कि सामने रोजा है, सामने दरख्त खड़े हैं, तो उसने एक शेर कहा, क्या कहा, कहा कि कब दरख्त खड़े हैं, कब दरख्त खड़े हैं गुंबदे खजरा के सामने। शेर समझने की कोशिश करें, कब दरख्त खड़े हैं गुंबदे खजरा के सामने, मजनू खड़ा है खीमाए लैला के सामने, मजनू खड़ा है खीमाए लैला के सामने।
तो पॉइंट उसने जब ये शेर कहा तो उसने भी सोचा कि मैंने तो कमाल कर दिया और इतना हुजूर के इस रोजे के और इस दख्त के मैंने इस अंदाज से अपने शेर के अंदर ये कमाल कर दिया। क्या कहा उसने, कब दख्त खड़े हैं गुंबदे खजरा के सामने, मजनू खड़ा है खेमा लैला के सामने। जब आला हजरत के सामने ये शेर रखा गया, कहा आला हजरत देखो कितना प्यारा शेर कहा है। आला हजरत ने कहा इस शायर की ये जुरत, इसने मेरे आके करीम के गुंबद को नाते करीम के शान में तौहीन की है और मेरे आके करीम के गुंबद को और उन दख्त मुबारक को मजनू और मजनू के खेमे से तशबीह दी। कहा नहीं नहीं, फिर कहा कि प्यारा शेर तो दुरुस्त है क्या, कब दख्त खड़े हैं गुंबदे खजरा के सामने, तो उसका दूसरा यह है कि कुदसी खड़े हैं अर्शे मुअल्ला के सामने। कुदसी खड़े हैं कुदसी फरिश्ते, गोया के उन दख्तों को फरिश्तों से तस्बीह दी और हुजूर के जो रोजा था वो लैले का खीमा नहीं अर्शे मुअल्ला है। कहा कि कब दख्त खड़े हैं गुंबदे खजरा के सामने, अर्शे कुदसी खड़े हैं अर्शे मुअल्ला के सामने। ये मिराते करीम का हुजूर आला हजरत का इश्क था कि मिराते करीम के रोजे की क्या बरकतें हैं और क्या आजमतें हैं। अब हुजूर के उस मदीने का जिक्र छिड़ गया तो दिल भी नहीं करता है कि उस मदीने के का जिक्र हो, फिर हम उस मदीने का जिक्र ना करें। यहाँ पर हुजूर आला हजरत की एक बात और बयान कर दूं कि हम अल्हम्दुलिल्लाह हम सुन्नियों के रग रग के अंदर हुजूर का इश्क और हुजूर के शहर का इश्क भरा हुआ है। जब हुजूर आला हजरत अलैहि रहमतुल्लाह इरफान हज के रवाना हुए और उस वक्त जो हज में जाया करते थे तो वो हज का जो तरीका होता था वो समुद्री जहाज में जाया करते थे। जब आला हजरत समुद्री जहाज में सवार हुए मदीना जाने के लिए तो उस वक्त समुद्र में जाना होता था। अब अगर मुआफिक हवा आती थी तो कश्तियां चलती थी, अगर मुखालिफ हवा आती थी तो कहीं से कहीं चले जाते, कहीं कहीं पीने लगते थे। फरमाते कि जब जहाज पर सवार हुए तो हुजूर आला हजरत जहाज के नीचे वाले छत में थे, उसके कई पोर्शन होते हैं, तो अचानक जो है दरिया के अंदर समंदर के मोजे उठने लगे और इतने मोजे उठी कि जो समंदर था वो ऊपर से नीचे उसका जो है हालात खराब हो गए, यहां तक कि जहाज डूबने वाला था। वो परेशान हो गए कि अब तो हमारा आखिरी वक्त है, जाहिर सी बात है सामने समंदर हो और मोजे उठ रही हो, दरिया डूबने वाला हो, तो बताओ उस वक्त हालत क्या होगी। तो लोग जो हुजूर आलम की बारगाह में आए, कहा कि आप आलिम हैं, आशिक रसूल हैं, आप दुआ फरमाएं। तो हुजूर आलम ने कहा मुतमईन रहो कुछ नहीं होगा, मुतमईन रहो कुछ नहीं होगा। लोगों ने कहा नहीं नहीं आप कह रहे मुतमईन, दरिया मोजे मार रहा है, दरिया डूब वो कश्ती डूबने वाली है। तो हुजूर आलम फरमाया कि ये कभी नहीं डूबेगा क्योंकि जब मैं इस जहाज पर सवार हुआ था मैंने उस वक्त अपने नबी की बताई हुई दुआ पढ़ी थी। तो मिराते करीम ने फरमाया जो जिहाज पर ये दुआ पढ़कर सवार होगा वो दरिया वो जिहाज कभी नहीं डूब सकेगा। तो मुझे इस दरिया पर नहीं नबी के फरमान पर यकीन है, जब नबी ने कह दिया है तो ये कभी नहीं डूबेगा। फिर मेरे आके आला जब उस जहाज के ऊपर आए, ऊपर वाले पोर्शन में आए, देखा कि दरिया मोजे मार रहा है, तो मिराते करीम मिराते करीम के रोजे की तरफ हुजूर आला से मुतवज्जे हुए और मुतवज्जे होकर कहा, एक बड़ी प्यारी नात लिखी, उसका एक शेर मैं पढ़कर सुनाता हूं। हुजूर आला ने कहा आका आने दो या डुबो दो, अब तो तुम्हारी जानिब कश्ती तुम्ही पे छोड़ी लंगर उठा दी है। आका हम तो चले आपकी तरफ है, तो अब आने दो या डुबो दो, हम तो चले आपकी तरफ है तो आने दो या डुबो दो, अब तो तुम्हारी जानिब कश्ती तुम्ही पे छोड़ी नंगर उठा दिए हैं। कह रहे कि इतना कहना था कि दरिया बिल्कुल पुरसुकून हो गया और कश्ती आगे चली। तो मदीने की बातें तो बड़ी प्यारी बातें हैं, तो अल्लाह हम सबको भी मदीना जाना नसीब फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हाजी साहब तशरीफ ले जा रहे हैं तो अल्लाह इनका भी ये सफर कबूल फरमाए। तो यहाँ पर मदीने की बात आई कि जब मिराते करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ लाए, जब मदीना आए तो तमाम सहाबा-ए-किराम हुजूर अलैहिस्सलाम के
दीदार के लिए, इस्तकबाल के लिए मिराज करीम के आगे तशरीफ ले गए। जब मिराज करीम के आगे तशरीफ ले गए उस वक्त एक यहूदियों का बहुत बड़ा आलिम था जिसका नाम अब्दुल्लाह बिन सलाम था, या भी इस्लाम नहीं लाया था। तो इसने जब देखा कि पूरे मुसलमान निकल गए, मैं मदीना के अंदर रह गया, कल मुसलमानों के साथ उठना बैठना तो मैं मुसलमानों को क्या जवाब दूंगा। इसने कहा चलो मानना तो मैंने नहीं है लेकिन जाता हूं मुसलमानों के साथ में ताकि कल मुसलमान मुझे ताना न दे, लेकिन मानना नहीं है। अब्दुल्लाह बिन सलाम चला और जब देखा कि सामने मिराज करीम तशरीफ ला रहे हैं, मुसलमान हुजूर की इस्तकबाल कर रहे हैं, हुजूर के हाथ और पांव चूम रहे हैं, हुजूर का इस्तकबाल कर रहे हैं, हुजूर पर सलाम पढ़ रहे हैं। इस अब्दुल्लाह बिन सलाम जो करीब करीब होता गया, इसकी नजर जो हुजूर के चेहरे पर पड़ी, यार वो बद्दुआ वाला चेहरा हो। और फिर जब इस अब्दुल्लाह बिन सलाम की पहली नजर हुजूर के चेहरे पर पड़ी, आया था सोच के मानूंगा नहीं, जब नजर पड़ी हुजूर के चेहरे पर, उसने ये हदीस पाक अल्फाज है, कहता कि जब मेरी पहली नजर हुजूर के चेहरे पर पड़ी, कहता हर रफ्त अन्न वजहु लैसा बिवजहिन कसाबिन, जब मेरी पहली नजर हुजूर के चेहरे पर पड़ी, मैंने कहा नहीं नहीं, जिसका चेहरा इतना हसीन हो वो झूठा नहीं हो सकता। हम तो आज तक यही सुनते आते थे, यहूदी तो यही कहते थे कि मोहम्मद झूठा है, नहीं, जिसका चेहरा इतना हसीन हो, जो इतना खूबसूरत हो वो झूठा। अब आया था सोचकर मानूंगा नहीं, तक के आरा अदावा मुरीद हो गया और कहते ही मुसलमान हो गया। अब और करीब हो गया, जब अब्दुल्लाह बिन सलाम और करीब हो गया तो अब्दुल्लाह बिन सलाम कहता, जब मैंने हुजूर के उन होंठ मुबारक को देखा कि जिन होंठों से फूल चढ़ रहे थे, मेरे हुजूर के लबहाए मुबारक से चार बातें सुनी। कितनी बातें सुनी? चार बातें सुनी। उनमें से पहली बात क्या थी? हुजूर ने फरमाया या अय्युहन नास, ए लोगों, अफशुस सलाम, सलाम को आम करो, छोटा हो बड़ा हो बुजुर्ग हो कोई भी हो, एक दूसरे को सलाम करो। बड़ा ना कहे कि छोटा मुझे सलाम कर, नहीं, हुजूर ने फरमाया सलाम को आम करो। हत्ता कि मिराज करीम बच्चों को भी सलाम किया करते थे, तो मिराज करीम ने फरमाया अफशुस सलाम, सलाम को आम करो। और दूसरी बात, हुजूर ने फरमाया अतइमुत ताम, मेहमान नवाजी किया करो, खाना खिलाया करो मेहमानों को, तंग मत हुआ करो, कभी मेहमान आता है तो तंग मत हुआ करो, मेहमान बरकत है। तो हुजूर ने फरमाया अतिमु ताम, खाना खिलाया करो। और चौथी बात हुजूर ने फरमाया सिल अरहाम, रिश्तों को जोड़ो, रिश्ते तोड़ो मत, झगड़े मत करो, सुलह करो। और चौथी बात हुजूर ने फरमाई सल्लू बिल्लैल वन्नास नियाम, जब लोग सो रहे हो ना उस वक्त उठकर तहज्जुद की दो रकातें पढ़ लो। और आगे हुजूर ने फरमाया तदखुलुल जन्नत बिसलाम, सलामती के साथ जन्नत में दाखिल हो जाओ। तो तहज्जुद की इतनी बरकतें हैं, इतनी बरकतें हैं। इसलिए आप लोग आज कल रातें पड़ी हैं, हमारे अल्हम्दुलिल्लाह जो पुराने बुजुर्ग हैं वो तो आज भी 4 बजे 3 बजे उठकर नमाज पढ़ते हैं, लेकिन याद रखो आप तो खुद उठते हैं और अंदुल्ला में कहीं बुजुर्ग में उठना बैठना रहता है, हमारे बुजुर्ग आज भी 3 बजे वो उठ जाते क्योंकि आदत पड़ी हुई है। किसकी आदत है? वो अपने बुजुर्गों की आदत है। हाजी साहब मेरे सामने बैठे, एक मतलब से मैंने कहानी सुनी कि आप कैसे उठते थे, इन्होंने अपने वालिद साहब की कहानी बयान की कि मुझे मेरे वालिद साहब उठाते थे और आज भी 3 बजे उठते हैं। तो इसका मतलब यह है कि आप तो उठते हैं और आपके अंदर जो आदत है हमारे बुजुर्गों की वालिदैन की तरफ से है, लेकिन आजकल जो हमारे नई जो नस्ल है 8 बजे भी नहीं उठते हैं, इनकी नींदें पूरी नहीं होती है। तो यह हम पर जरूरी है कि हम अगर खुद उठते हैं तहज्जुद के लिए तो इनको भी उठाएं, और जो खुद भी उठता है और अपने अहलो आयाल के लिए भी को भी उठाता है। हुजूर ने इनके बारे में क्या फरमाया? हदीस पाक सुनिए, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, हुजूर ने दुआ फरमाई, क्या फरमाया? अल्लाह ताला उस मर्द पर रहम फरमाए जो रात को उठकर नमाज पढ़ता है, जो रात को उठकर यानी तहज्जुद पढ़ता है और अपनी बीवी को जगाता है और अपनी और भी मिराज करीम, अगर वो नहीं उठती है मिराज करीम, अगर वो बीवी नहीं उठती है तो उसके मुंह पर पानी के छींटे मारता है तो फिर वो बीवी उठती है। आगे मिराज करीम ने फरमाया अल्लाह
उस औरत पर भी रहम फरमाए जो रात कर उठ कर नमाज अदा करती है और अपने शोर को जगाती है, अगर वो नहीं उठता तो उसके मुंह पर पानी छिड़कती है। तो मेराते करीम ने फरमाया इन दोनों पर अल्लाह रहम फरमाए। कोई कि मेराते करीम ने दुआ दी है उन लोगों को जो खुद भी उठते और अपने अहल वाल को भी उठाते हैं। तो इसलिए अगर आप उठते हैं नमाज तहज्जुद के लिए तो अपने बच्चों को भी उठाया करें ताकि उनके अंदर आदत पैदा हो जाए और वो नमाजों के करीब आ जाए, तहज्जुद के करीब आ जाए। और ये तहज्जुद इतनी बड़ी बरकत वाली और अजमत वाली नमाज है कि जिसका कुरान पाक के अंदर भी इसका अंदर जिक्र किया गया है, क्योंकि जो शख्स तहज्जुद में उठेगा तो उसकी कभी नमाज फजर कजा नहीं होगी। इसलिए आजकल हमारे ये नौजवान और हमारे ये लोग, हमारे मुसलमान नमाजों से बड़ी सुस्ती करते हैं, तो आप कभी सुस्ती ना किया करें, क्योंकि हमारी जिंदगी मुख्तसर सी है, हम फलक खत्म होने वाले हैं, हम लम्हा लम्हा मौत के करीब होते जा रहे हैं, ये हमारा सब कुछ यही रह जाएगा, बस एक अल्लाह की इबादत जो है वो हमें जो है साथ आएगी। इसलिए खुद भी नमाजों के करीब आए, अपने आप को भी नमाजों के करीब करें, इबादत के करीब करें, अल्लाह के करीब करें और अपने अहलोयाल के भी। और मैं बिलखसूस आप तमाम ही हजरात, क्योंकि यहाँ पर सभी लोग मौजूद है, हमारे मार्केट के लोग भी हैं, ताजिर लोग भी हैं, दुकानदार भी है, मैं सभी से आपसे, क्योंकि मेरा ये फर्ज बनता है, आपकी ये मस्जिद है, इससे अजान होती है, पंच वक्त नमाज के लिए आपको बुलाया जाता है, या जहां भी आप रहते हो, जहां जहां भी हो, आप सुबह मस्जिद में जाकर नमाज पढ़ा करें, अपनी मस्जिदों को आबाद करें, नींद को छोड़ें। ये नींद हमें कभी पूरी नहीं होगी और हमारी ये ख्वाहिशें कभी पूरी नहीं होगी। मेराते करीम ने फरमाया है इंसान के पेट को दुनिया की चीज नहीं भर सकती है, इंसान के पेट को कब्र की मिट्टी ही भरेगी। अगर हम यहां तक के एक मकूला एक बुजुर्ग का बताया है कि एक दुर्वेज होता फकीर होता, अल्लाह का जो फकीर होते हैं, तो उसमें कहा है कि 7 फकीर एक कंबल के अंदर सो सकते हैं, लेकिन 2 बादशाह एक मुल्क में नहीं रह सकते हैं। और फिर पता है कि अगर एक बादशाह को 7 मुल्क का भी बादशाह बना दिया जाए तो वो ये तमन्ना करेगा कि मुझे एक मुल्क और मिलना चाहिए। तो बताया कि इंसान की ख्वाहिश कभी पूरी, अब जरा गौर करें, खुद सोचे कि हम अगर थोड़ा सा कमाते तो ख्वाहिश होती थोड़ा सा और कमा लें, और ख्वाहिश भी और कमा लें। तो हुजूर ने फरमाया इस इंसान के पेट को जो है कब्र की मिट्टी ही भरेगी। इसलिए आप हमें चाहिए कि हम अपने दिलों में जो है ये माल की ख्वाहिश इसको दूर करके हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत की बात की तरफ आना है। और लास्ट में एक मसला आपको मैं, गुज़िश्ता जुमे मैंने आपको एक मसला बयान किया था कि दौरान नमाज, सर्दी का मौसम है तो सर्दी के मौसम में बाद लोग गर्म टोपा पहनते कि जिसकी वजह से पेशानी छुप जाती है, या मफलर वगैरह का इस्तेमाल करते हैं तो नमाज के दौरान अपने मुंह और नाक को मफलर से छुपाते हैं, तो ये मकरूह है, ये गुज़िश्ता जुमे मैंने बयान कर दिया था। और आज का जो मसला ये है कि आज सर्दी का मौसम है, सर्दी के मौसम में बाद लोग चादरें ओढ़ते हैं, नमाज के दरमियान में चादर ओढ़ते हैं, तो नमाज जब पढ़ते हो तो नमाज के दौरान चादर ओढ़ने का तरीका क्या है? तो देखिए सुन्नत तरीका यह है कि जब आप नमाज पढ़े तो दौरान नमाज आपकी चादर आपके सर से होनी चाहिए, कंधे से नहीं, क्योंकि अगर आप कंधे से ओढ़ेंगे तो कंधे से ओढ़ना यह खिलाफे सुन्नत है। तो नमाज के दौरान जब आप चादर ओढ़े तो आपकी चादर को यह सर से ओढ़ लें, और यह सर से ओढ़कर फिर आप उसको ये बल दे दें, दोनों किनारे लटके हुए ना रखें बल्कि इस तरह करके पूरी चादर को कर दें और सर से ओढ़े चादर, यही सुन्नत तरीका है। और हुजूर आला हजरत फतावा रज़वी शरीफ के अंदर अब्दुल नईम ने अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला से रिवायत की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, क्या फरमाते हैं कि ला यंज़ुरुल्लाहु इला क़ौमिन ला यजअलूना अमाइमहुम तहत रदाइहिम यानी फिस्सला, यानी हुजूर अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह ताला उस कौम की तरफ नजर रहमत नहीं फरमाता, अल्लाह उस कौम की तरफ नजर रहमत नहीं फरमाता जो नमाज में अपने इमामे अपनी चादरों के नीचे नहीं करते, यानी अपने इमामे और अपनी टोपियों को चादरों के नीचे नहीं करते। क्या मतलब? यानी टोपी और इमामा चादर के नीचे होना चाहिए, चादर के नीचे कब होगा? जबकि चादर सर पर होगी। तो जब भी आप नमाज पढ़े तो दौरान नमाज आप अपनी चादर को सर से ओढ़ लें।
और अगर कोई आपको ऐसा कोई मिलता है कि जिसने कंधे से चादर ओढ़ी हुई है तो उसको डांटना नहीं है, डपटना नहीं है, बल्कि प्यार और मोहब्बत से उसको आपने समझाने की कोशिश करनी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह तआला।